हेलो मिस सोनाली। सोनाली जी, आपके लिए एक प्यार भरी शायरी है। जरा गौर कीजिएगा सोनाली जी कि अपनी जिंदगी में हमने तेरी जरूरत देखी है, कि अपनी जिंदगी में हमने तेरी जरूरत देखी है। तेरी आंखों में हमने अपने लिए मोहब्बत देखी है, कि तेरी आंखों में हमने अपने लिए मोहब्बत देखी है। जितनी बार खुद को नहीं देखा, कि जितनी बार खुद को नहीं देखा होगा, उतनी बार हमने आपकी सूरत देखी है, कि उतनी बार हमने आपकी सूरत देखी है। लव यू सोनाली, आई लव यू।